अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ फराना और आज मैं बनाने जा रही हूँ एक जादुई कहवा। कहवा तो अक्सर आप लोग बनाते होंगे, मगर जो आज मैं बनाने जा रही हूँ ना, आप सारे कहवा को भूल जाएंगी। और ये बड़ा ज़बरदस्त है। सर्दी में, बड़ा सर्दी हो, अब तो सर्दी लास्ट है, मगर इसके अंदर भी बीमार कर देती है, क्योंकि नज़ला, बुखार, खांसी, खराश, ये जो मैं बनाने जा रही हूँ इन चीज़ों से ये सब चीज़ें दूर भाग जाएगी। और मैंने जिसके लिए कुछ इस तरह की चीज़ें ली है। मैंने 1 टेबल स्पून लिया है गुड़, और 3 टुकड़े मैंने अदरक के लिए हैं। 1/4 टीस्पून मैंने कलौंजी ली है, और मैंने 1 कप वाटर लिया है। अब हम उसकी तैयारी करने जा रहे हैं। अब हम बनाने जा रहे हैं, जो जिसके लिए हमने एक पतीली ली है। अब 1 कप हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। ये चला गया। फिर इसके अंदर थोड़ा सा हम आंच बढ़ा देंगे, जो बनने के बाद 1/2 कप रह जाएगा हमारे पास। फिर उसके बाद जो हमारे पास चीज़ें हैं वो सब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये कलौंजी चली गई, 1 टीस्पून हमारे पास, 1 टेबल स्पून हमारे पास गुड़ था जो जा चुका, और 3 अदरक के टुकड़े, ये सब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। बड़ा ज़बरदस्त बनता है ये, बहुत अच्छा होता है। बच्चे बड़े सब पी सकते हैं इसको। आप जब ये पियेंगे ना जादुई कहवा, तो आप सारे कहवा को भूल जाएंगी। ये देखिए, हमने सब कुछ इसके अंदर ऐड कर दिया। 1 कप हमारे पास पानी था ना, हमने सब इसमें डाल दिया। अब ये बॉईल होने के बाद जब 1/2 कप रह जाएगा ना, जब हम इसको छान के कप में, और इसके अंदर हम हनी भी इसके अंदर ऐड कर देंगे, तो बड़ा ज़बरदस्त हो जाएगा। गले की खराश, नज़ला, खांसी, ये तो जड़ से गायब हो जाएगा। आप कहेंगे कि हमने वाकई कोई कहवा पिया है। ये देखें, हमने 1 कप जो इसके अंदर पानी ऐड किया था, ये हमारा कहवा जो है 1/2 कप रह चुका है। अब देखिए कितने अच्छे बबल्स आ रहे हैं, और कितना ज़बरदस्त इसके अंदर जो ये कलर आया है ना, ये आया है गुड़ का। बड़ी ज़बरदस्त हमारे पास समझो एक जादुई कहवा बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसको छान के और इसको फिर इंजॉय करेंगे। ये देखें, अब हमारे पास 1/2 कप ये कहवा तैयार है बन के। अब हम इसको छन्नी से छान लेंगे। ये देखें, गुड़ का कितना अच्छा कलर आया है, और अदरक वगैरह का। ये देखें, ये देखिए मैं तो अभी आपको ऐड कर रही हूँ इसके अंदर शहद, और आप थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए कहवा तो जब करिएगा, मगर मैं अभी इसमें डाल रही हूँ। ये देखें, 1/2। ये देखें, इसमें हनी 1/2 टीस्पून ऐड कीजिएगा। ये देखें, अब हमने इसमें हनी ऐड कर दिया है। ज़बरदस्त सा कहवा हमारे पास बन के तैयार हो गया है। अब मैं तो इसको मेरे भी गले में खराश वगैरह हो रही है। अब मैं इस जादुई कहवे को पीऊँगी ना, सब फिनिश हो जाएगा। और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मगर हाँ, आप मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलिएगा। चलिए, मैं तो चलिए इंजॉय करने। चलिए, अल्लाह हाफिज़।